आप सब, आपका स्वागत है कुमकुम होम टिप्स में। आज हम बना रहे हैं गुड़ की लेटी। गुड़ की लेटी यानी कि गुड़ का च्यवनप्राश। आज मैं आपको गुड़ का च्यवनप्राश बताऊंगी, जिसको खाने से जिसको भी खांसी है, जुकाम है या श्वास लेने में दिक्कत हो या सांस की कोई भी बीमारी हो तो वो इसे बना के जरूर खाएं। और इसको खाना कैसे है कि ये दवाई के तौर पे ही आपको लेना है। ऐसे नहीं है कि आप इसे बहुत ज़्यादा मात्रा में खा रहे हैं। इसको तो सिर्फ आपको खाना खाने के 1 घंटे बाद और इसको खाने के 1 घंटे तक कुछ नहीं आपको खाना। मतलब आपको डेली इसका जो आधा चम्मच है दूध के साथ आपको लेना है। ठीक है, तो चलिए मैं आपको बता दूं, इसको हम बनाते हैं जल्दी से, बिल्कुल भी हम देरी नहीं करते। ये बनाने में बहुत ईजी है। इसमें आपको क्या क्या सामान चाहिए, सबसे पहले तो मैंने गुड़ लिया है। ये मैंने गुड़ लिया है 4, इसमें पीस है गुड़ के, लड्डू वाला गुड़। आप भी इस तरह 4 पीस ले लें। ये आपका 20 रुपए के करीब गुड़ आ जाएगा। और ये जो मैंने ली है अदरक, जो सूखी हुई अदरक होती है जिसे हम सौंठ कहते हैं, ये वो है। इसको मैंने कूट के इस तरह से बारीक चूर्ण बना लिया। और ये मैंने 1 चम्मच यानी कि 1 टीस्पून चम्मच जो होती है, ये वाला जो चम्मच है टीस्पून वाला, आपको ये लेना है, ज़्यादा नहीं लेनी इसको क्योंकि ये गर्म होती है। ये हल्दी है घर पे पीसी हुई, और ये हल्दी मैंने इसमें डब्बे में डाली हुई घर पे पीस के। तो हल्दी हमें डालनी है 1/4, यानी कि आधी चम्मच से थोड़ा सा भी कम। और इसमें चुटकी भर हम डालेंगे काली मिर्च। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम गैस की फ्लेम को ऑन करते हैं। इसमें मैंने एक बर्तन यानी एक छोटी सी कढ़ाई रख दी। अब मैं जो ये गुड़ है इसको थोड़ा तोड़ के और फिर इसमें डालेंगे। ये मैंने इसके बारीक टुकड़े कर लिए और इसको इसके अंदर डाल दिया। अब ये गुड़ जब तक मेल्ट नहीं होता तब तक हम इसको पकाएंगे। जब ये पूरा अच्छी तरह मेल्ट हो जाएगा, पिघल जाएगा ये अच्छी तरह, उसके बाद हम इसमें जो अदरक है यानी सौंठ है उसका चूरा और हल्दी पाउडर वो इसमें मिलाएंगे। अगर आपके गले में खराश हो तब भी आप इसे ले सकते हैं। सूखी खांसी हो, बलगम वाली खांसी हो तब भी आप इसका सेवन कर सकते हैं। और इसके साथ ही ये बनने में बहुत ईजी है। 5 मिनट के अंदर ये बनके तैयार हो जाता है। इसको बनने में बिल्कुल टाइम नहीं लगता। आप इसे बना के कोई कांच के या जो मिट्टी का बर्तन होता है जिसे चीनी मिट्टी बोलते हैं, चीनी मिट्टी का, उसके डब्बे में आप इसे रख सकते हैं। और गुड़ आपको लेना वो अच्छी क्वालिटी का लेना है। पुराना गुड़ हो तो और भी अच्छा है। अब ये पिघलने लगा, ये धीरे धीरे मेल्ट हो रहा है। एक से 2 मिनट में ये अच्छी तरह मेल्ट हो जाएगा। गुड़ को आपको जो ये दवाई आप बना रहे हो इसको लोहे की कढ़ाई में मत बनाना, इसको सिल्वर की कढ़ाई में ही बनाना, ये आप ध्यान रखना। सिल्वर हो तो ज़्यादा ही अच्छा है, लोहे की कढ़ाई में मत बनाएं। और इसको आप जैसे गुड़ की लापसी भी कर सकते हैं। जब ये लापसी की तरह बिल्कुल पतला पतला हो जाएगा तब हम इसमें सौंठ का चूरा मिलाएंगे या सौंठ का जो हमने पाउडर बनाया वो मिलाएंगे। ये देखिए अच्छी तरह मेल्ट होने वाला है। ये 2 से मिनट में ये मेल्ट हो गया और इसका कलर भी चेंज हो गया है। अब हम इसमें ये सौंठ का पाउडर मिलाते हैं और इसमें डालेंगे हल्दी। हल्दी आपको 1/4 ही डालना है, इसमें ज़्यादा नहीं डालनी। ये देखिए हल्दी आपको ये 1/4 ही डालनी है। और चुटकी भर मैंने इसमें डाल दी काली मिर्च का पाउडर। अब इसको अच्छी तरह मिक्स कर दें। ये देखिए पूरी अच्छी तरह से गुड़ पिघल गया है, इसकी लापसी सी बन गई। और इसको एक तरह से गुड़ का च्यवनप्राश भी कहते हैं क्योंकि इसमें हमने हल्दी, सौंठ और काली मिर्च मिला रखी है। तो इससे ये आपकी लापसी तैयार हो गई। गुड़ की लापसी हम बनाएंगे। ये गुड़ की लापसी बनके तैयार हुई है, आपकी एक तरह से दवाई बनके तैयार हो गई है। बस अब गैस की फ्लेम को ऑफ कर दें। ये लीजिए तैयार हो गई ये दवाई, और हमने गैस की फ्लेम को ऑफ कर दिया। ये लीजिए बनके तैयार हो गई दवाई। अब आप इसे खाना खाने के 1 घंटे बाद 1 चम्मच या फिर आधी चम्मच आप दूध के साथ ले सकते हैं।
और उसके 1 घंटे बाद आप कुछ ना खाएं और ना ही 1 घंटे पहले कुछ खाएं। तो धन्यवाद आज का वीडियो देखने के लिए। फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।